आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका हड़ताल पर हैं। 45 दिनों से ज्यादा का वक्त हो गया वो प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शन के दौरान 4 आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की तबीयत बिगड़ गई और तबीयत बिगड़ने से उनकी मौत हो चुकी है। इस बीच रायसेन से एक बेहद दर्दनाक खबर आई। रायसेन के दीवानगंज अंबाड़ी में शासकीय प्राथमिक शाला के जर्जर भवन में आंगनवाड़ी संचालित होती है, जिसमें स्कूल की दीवार और गेट गिरने से एक 8 साल की बच्ची की मौत हो गई। उसके परिवार वालों का आरोप है कि 1 घंटे तक बच्ची का शव मलबे में दबा रहा और सब हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे। रायसेन जो कि यहाँ पर स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी उनका इलाका भी है, वहाँ की ये स्थिति आप देखिए कि एक आंगनवाड़ी केंद्र के गेट पर, और वो भी एक जर्जर स्कूल के भवन में संचालित हो रही है। एक बिटिया जाती है सुबह पढ़ने के लिए, अपने साथियों के साथ खेल रही होती है, गेट से जो जर्जर उसकी दीवार है वो गिरती है और उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। घंटे भर तक उसको अस्पताल नहीं ले जाया जाता, ऐसा परिजनों का आरोप है, और उसकी मौत हो जाती है। लेकिन बड़ी कहानी क्या है? क्या बड़ी कहानी इस रूप में है कि जब मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री आते हैं, उनके 3 घंटे के दौरे के लिए 23 करोड़ रुपए खर्च कर दिए जाते हैं। मध्य प्रदेश में 97,000 से ज्यादा आंगनवाड़ी केंद्र हैं, जिनका बजट महज 62 करोड़ रुपए है। महज इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आप तुलना करेंगे कि जो एक वीवीआईपी दौरे होते हैं, क्योंकि आज भी एक वीवीआईपी आ रहे हैं, गृह मंत्री अमित शाह, और उनके दौरे के लिए लगभग सारे स्कूल बगैर किसी आदेश के राजधानी भोपाल में बंद हो चुके हैं। बहरहाल, तो मध्य प्रदेश में जो 97,000 से ज्यादा आंगनवाड़ी केंद्र हैं और उसमें जो सहायिकाएं और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं इतने दिनों से लंबी हड़ताल पर हैं, वहां भी 4 लोगों की मौत हो चुकी है और उस पर किसी का ध्यान नहीं है। लेकिन इन आंगनवाड़ी केंद्रों में 75,000 से ज्यादा ऐसे हैं जहां पर बच्चों के बैठने तक के इंतजाम नहीं है। हमने देखा था 1.5 साल पहले कैसे लगभग 20,000 से ज्यादा आंगनवाड़ी केंद्रों में ताले लग गए थे, क्योंकि सरकार ने जो इनको किराया देने के लिए पैसे हैं वो तक जारी नहीं किए थे। तो आईसीडीएस को लेकर के तमाम बड़ी बड़ी बातें होती हैं, लेकिन हकीकत क्या है ये आप देख रही हैं, और इनको बनाने में या इनको ठीक करने में बहुत ज्यादा पैसे नहीं लगने हैं। लेकिन जब सरकार की प्राथमिकताओं में सिर्फ दिखने वाली चीजें ज्यादा हों कि कैसे किसी को तीर्थ यात्रा पे भेजना है या कैसे किसी को और कहीं भेजना है ताकि सुर्खियां बन सकें, लेकिन इन बच्चों पर, क्योंकि ये बच्चे वोट बैंक नहीं होते, इन बच्चों पर कितना ध्यान है वो इस आंगनवाड़ी की दुर्दशा से आप समझ सकते हैं कि सरकारी प्राथमिकताओं में ये कहां आती हैं। जब 75,000 से ज्यादा आंगनवाड़ी केंद्रों में बच्चे बैठ ना पाएं, 30,000 से ज्यादा आंगनवाड़ी केंद्रों में बच्चों के लिए शौचालय ना हो, वहां पर शिशु गृह ना हो, तो आप समझिए कि इनकी क्या हालत है। और एक बड़ी बात और बता देता हूं कि इतने साल हो गए हैं, लगभग 2 साल से ज्यादा शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बने हुए, जब दोबारा कांग्रेस से सत्ता बीजेपी के हाथ में आई थी, लेकिन अभी तक महिला बाल विकास मंत्री मध्य प्रदेश में नहीं है।